सो व्हाट इज अप गाइस, आज की इस वाले वीडियो में फिर से आपका स्वागत हो गाइस। आज फिर से हम करने वाले हैं अनबॉक्सिंग एक नई सी प्रोडक्ट का जो कि रिसेंटली मेरे पास आई है एंड हम जानेंगे इस प्रोडक्ट के बारे में, अच्छी बुरी हर कुछ के बारे में बात करी जाएगी। पहले अनबॉक्सिंग के ऊपर चला जाए दोस्तों, मैं बहुत ज़्यादा उत्सुक हो रहा हूँ इस अनबॉक्सिंग के लिए, तो लेट्स गेट स्टार्टेड। दोस्तों मेरे पास यही चाकू थी, इससे सब्जी काटी जाती है, पर आज हम इससे करने वाले हैं अनबॉक्सिंग। देखो यार मजा आने वाला है। So guys, इस डब्बे के अंदर हमें क्या मिला है अभी आप लोगों को दिखाया जाएगा। उल्लू बनाया गया दोस्तों आप लोगों का, मैंने पहले ही प्रोडक्ट निकाल ली थी। सो गाइस पहला प्रोडक्ट है हमारा एक पल्स वेव, जो कि आप जानते हो किसे कहते हैं। नहीं पता तो गाइस मैं बता दूं, स्टेथोस्कोप को ही पल्स वेव कहा जाता है। जैसे कि कान में लगा के आप लोग देखते हो डॉक्टर वगैरह को, तो अपन ने ये खरीदा है। डब्बे के अंदर से कुछ आवाज़ नहीं आ रही दोस्तों, डब्बा थोड़ा सा भारी है, बाकी देखते इसके अंदर से कैसी आती है हमारी प्रोडक्ट। लेट्स अनबॉक्स दिस गाइस। दोस्तों इसके ऊपर से पन्नी निकाली जाएगी। लेट्स अनबॉक्स दिस। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो आई एम बिकम अ डॉक्टर। तो दोस्तों यहाँ पे मैं बन चुका हूँ एक डॉक्टर एंड मेरे पास कोई डिग्री नहीं है। यार लिटरली इससे आवाज आ रही है, इससे मेरे कान के अंदर आवाज आ रही है। एक माइक का काम कर रहा है दोस्तों। देखो मेरे को इसका कोई एक्सपीरियंस नहीं है, पर अपन कुछ ट्राई करेंगे इससे, आप लोगों को बताएंगे कैसा लगता है इससे कुछ काम करके। एंड दोस्तों मैंने एक और चीज मंगाई है, ये तो टेम्परेचर नापने वाला आप लोगों को पता ही होगा दोस्तों। सो इससे हम अपना टेम्परेचर अभी जांच करेंगे। पहले से अनबॉक्स करना पड़ता दोस्तों, पर मैंने इसे ऐसे हाथ से अनबॉक्स कर लिया। सो दोस्तों इसमें मेरा टेम्परेचर दिख रहा है, आप लोगों को दिख रहा होगा यहाँ पे 93.9 करके कुछ है मेरा टेम्परेचर। मतलब मुझे बुखार बिल्कुल भी नहीं है, मैं नॉर्मल हूँ और आप इसे खुद की जांच कर सकते हो। यहाँ पे आपको बटन दिख रहा होगा, इसे दबाने के बाद ये नॉर्मल हो जाएगी, मतलब ऑफ हो जाएगी। इसे एक बार और दबाओगे तो ये ऑन हो जाएगी। एंड यहाँ पे आप इसे अपनी उंगलियों में सटाओ, ये बढ़ेगी। देख सकते हो दोस्तों ये बढ़ चुकी है। मतलब यार मेरा हाथ बहुत गर्म है। अगर मैं अपने सिर में लगाऊं इसे, दोस्तों मेरा सिर 1000 डिग्री तक गर्म हो चुका है। अब मेरा पारा गर्म है, अब मैं बहुत कुछ कर दूंगा अपनी लाइफ में। एंड दोस्तों इसका काम मैं आपको बताने वाला हूँ। आप इसे अपने हार्ट में लगाओ एंड अपनी हार्ट बीट सुन सकते हो लाइक। तो दोस्तों इससे आवाज़ आती है काफ़ी घनी वाली। अगर आपको अपनी हार्ट बीट चेक करानी है तो डॉक्टर को आपने देखा होगा, इसी लगा के आपकी हार्ट बीट चेक करा जाता है। एंड मैं भी डॉक्टर बन चुका हूँ दोस्तों। हम भी किन लोगों के हार्ट बीट चेक करेंगे और बताएंगे आप लोगों को कैसी उन लोगों की हार्ट बीट है, आखिर क्या उन लोगों की हार्ट बीट ज़्यादा बढ़ तो नहीं रही है। दोस्तों अगर आप रनिंग करते हो या फिर दौड़ते हो, फिर आप एक्सरसाइज करते हो, तो आपकी हार्ट बीट फास्ट हो जाती है, ये आपको पता ही होगा। और ऐसा इसलिए भी होता है क्योंकि आप ज़्यादा काम कर रहे होते हो। तो अगर आपको अपनी हार्ट बीट चेक करनी है उस टाइम पे, तो आपके लिए काफ़ी सही से प्रोडक्ट रहेगी। आप इसे परचेस कर सकते हो, नीचे में लिंक दी गई है, आप उस प्रोडक्ट को परचेस कर सकते हो उस लिंक पे क्लिक करके। दोस्तों कुछ लोगों के हार्ट बीट चेक करे जाए और बताया जाए कि कैसे है आगे आपकी हार्ट बीट, और मैं बन चुका हूँ डॉक्टर पहली बात तो। सो गाइस वीडियो में बस इतना ही, और प्रोडक्ट काफी तगड़ी सी है। तो गाइस वीडियो में बस इतना ही, और प्रोडक्ट काफी तगड़ी सी है। बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करें तो बिल्ड क्वालिटी काफी तगड़ी सी इसकी बार, ऐसा तो बहुत लचीली वाली है, टूटेगी नहीं कभी। एंड प्रोडक्ट काफी तगड़ी सी है, आप भी इसे परचेस कर सकते हो, नीचे में लिंक दी गई है, तो जाओ और परचेस करो। तो वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक से सब्सक्राइब करना चाहिए। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, आई होप यू एंजॉयड गाइस। अगली वीडियो मिलेंगे, थैंक यू सो मच। एंड प्रोडक्ट काफी बेस्ट है, और क्या ही बोलूं।